Good evening, friends. Welcome to Education So Simple. We have organized webinar on National Education Policy 2020, a study press release issued by Cabinet. Approved National Education Policy 2020, paving way for transformational reforms in school and higher education system in the country. We have a panelist, Rajesh Kumar Srivastava, journalist. Ajay Kumar, educationalist, and Vikrant Sharma is a business associate in Life Insurance Corporation and development officer, and giving contribution to standardize our education system. So welcome our all panelists. We have there today discussion on the National Education Policy 2020 study press release issued by Cabinet. In this policy, there are some highlights. We have first highlights. First highlights is the new policy aims for universalization of education from preschool to secondary level with 100% GER in school education by 2030. That is 100% GER. GER means gross enrollment ratio. Gross enrollment ratio in the middle school, primary school, secondary school, and higher education. So this is the aims of our policy. And second, NEP 2020 will bring 2 crore out of the school children back into the mainstream. जो उन्होंने स्कूल को छोड़ दिया है, तो उनको हमारे मेनस्ट्रीम में लाने का प्रयास इस एजुकेशन पॉलिसी से. And न्यू 5+3+3+4 स्कूल कैरिकुलम विद 12 इयर्स ऑफ द स्कूलिंग एंड 3 इयर्स ऑफ आंगनवाड़ी प्री स्कूलिंग. अर्लियर देयर इज 10+2 स्कीम, नाउ इन न्यू पॉलिसी 5+3+3+4 स्कूल कैरिकुलम स्कीम. And next, emphasis on the foundational literacy and numeracy. No rigid separation between the academic streams, extracurricular, vocational stream in schools. Vocational education to start from class 6 with internships. This is a great focus on the in the wake of the COVID-19 pandemic. Next, teaching up to at least grade 5 to be in the mother tongue and regional language, so that rationality or the wisdom of the child is growing naturally. Assessment reform with the 360 degree holistic progress card, tracking student progress for achieving learning outcomes. And GER in higher education to be raised to 50% by 2035. That is 3.5 crore seats to be added in higher education. And higher education curriculum to have flexibility of subject and multiple entry is to be allowed with appropriate certification. Academic bank of credit to be established to facilitate transfer of credit. National Research Foundation to be established to foster a strong research culture. And light but tight regulation, that is a light but tight regulation of higher education. Single regulator with 4 separate verticals for different functions. Affiliation system to be phased on in 15 years with a graded autonomy to colleges. National Education Policy 2020 advocate increased use of the technology with equity. National Educational Technology Forum to be created, and NEST emphasized setting up of the Gender Inclusion Fund. That is a special education zones for disadvantaged regions and groups. And new policy promotes multilingualism in both schools and HE higher educations. National Institute for Pali, Persian and Prakrit, Indian Institute of Translation and Interpretation to be set up. These are highlights of the National Education Policy. अब हम अपने पैनलिस्ट से
कहेंगे कि इस पर फोकस करेंगे थोड़ा सा एजुकेशन पॉलिसी पे, उसके बाद हम लोग पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के थ्रू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के हाइलाइट्स को देखेंगे। तो हम स्वागत करते हैं विक्रांत शर्मा जी का, जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के बारे में कुछ कहेंगे। नमस्कार, बहुत अच्छे ढंग से विपुल जी ने उसके पूरे हाइलाइट्स को बताया। हमको लगता है कि जो लगभग 34 साल के बाद फिर से एक नई एजुकेशन पॉलिसी इंडिया में आई है। इसके पहले 1986 में आया था, 1986 में, और 1992 में इसका थोड़ा सा संशोधन हुआ था, लेकिन वही पॉलिसी आज से जो 34 साल पहले की पॉलिसी है वही हम लोग चले आ रहे थे, उसी के आधार पर हमारे बच्चों की शिक्षा दीक्षा हो रही थी। लेकिन बहुत ही मेजर, एक बड़ा कदम उठाते हुए इंडियन गवर्नमेंट ने, भारत सरकार ने फिर से एक नई शिक्षा नीति लाई है और कोशिश किया है इस दिशा में कि हमारे यहाँ के बच्चे भी ऑल अराउंड द वर्ल्ड अपनी प्रतिभा को साबित कर सकें और उसी के इक्विवेलेंट, मतलब अपने आप को डेवलप कर सकें ताकि उनको कहीं से कोई प्रॉब्लम ना हो। बहुत ही अच्छी अच्छी बातें इसमें, कुछ बहुत ही अच्छी बातें कही गई है। एक जो आपने बताया कि जो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि अब जो पहले था 10+2 तक का सिस्टम जो था वो अब हो गया है 5+3+3+4। 5 का कहने का मतलब है कि कुछ आंगनबाड़ी में पढ़ाई होगी और पहली और दूसरी तक, तीसरे चौथे और पांचवे क्लास तक की शिक्षा को प्राइमरी एजुकेशन माना जाए कि वो स्कूली शिक्षा होगी, और उसके बाद अपर प्राइमरी जिसको बोले वो 6, 7, 8 का होगा, और 8 के बाद 5+3+3 वो 8-11 वो शिक्षा होगी हायर सेकेंडरी, और फाइनली डिग्री के कोर्सेज जो होंगे वो 3 साल या 4 साल के। जो लोग आगे की पढ़ाई जारी रखना चाहते हैं उनके लिए 4 साल का डिग्री आवश्यक होगा, लेकिन अगर कोई लोग जॉब वगैरह में जाना चाहते हैं उनके लिए 3 साल की ही डिग्री ले लेने के बाद वो अपने जॉब में जा सकते हैं, उनको हायर एजुकेशन की उतनी आवश्यकता नहीं हो पाए। लेकिन जो लोग PhD वगैरह करना चाहते हैं अब डायरेक्ट MA ना करके, वो MA MPhil जो पहले होता था उसकी जगह पे अब 4 साल में ही अपना डिग्री कंप्लीट करके वो PhD की पढ़ाई कर सकते हैं। तो ये बढ़िया कदम है अगर देखा जाए तो, मतलब सरकार का। और जो महत्वपूर्ण बात है कि 2030 तक, 2030 तक 100% ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो, जिसको GER आप बोल रहे थे, वो GER लगभग 2030 तक उसको रखा गया है कि 100% GER कर दिया जाए स्कूली शिक्षा में, और माध्यमिक शिक्षा में माध्यमिक स्तर तक का एजुकेशन फॉर ऑल जो है हमारा, जो पहले भी चल रहा था कि एजुकेशन फॉर ऑल सभी बच्चों को इसके लिए किया जाएगा, वो चल ही रहा था। ये जो, हेलो, हाँ, एक बहुत बड़ी बात हो गई है कि बच्चे के जो मानसिक विकास है उसको महत्वपूर्ण चरण के रूप में इसमें मान्यता दी गई है। मतलब ये अब ये नहीं है कि आपको सिलेबस या रट के या उस तरह के, या नहीं, उनका डेवलपमेंट के हिसाब से ये पूरे सिस्टम को बनाया गया है ताकि उनका ऑलराउंड डेवलपमेंट हो सके। हेलो, हाँ आ रही आवाज। हाँ, तो वही हम बता रहे थे कि इसमें अब इसमें महत्वपूर्ण जो कुछ बातें हैं वो अभी आया है कि GDP जो पहले हमारे एजुकेशन का जो GDP था वो 4.43% होता था शिक्षा के क्षेत्र में, इसको बढ़ा के गवर्नमेंट ने प्रस्ताव रखा है कि इसको 6% कर दिया जाए ताकि ये बड़ा बदलाव इसमें, मतलब गुणवत्तापूर्ण शिक्षा बच्चों को मिल सके। 3 से लेकर अब जो बच्चों की आयु होगी एजुकेशन लेने की वो 3 से लेकर 18 वर्ष तक का उम्र रखा गया है। 3 मतलब वो आंगनबाड़ी केंद्रों में अपने जाके शिक्षा दीक्षा शुरू कर सकते हैं, जिसको हम लोग बोल सकते हैं कि लोअर क्लास में जो LKG या UKG 1-2 इस तरह की शिक्षा है वो कर सकते हैं, और 5वीं तक की शिक्षा उनके रीजनल लैंग्वेज में दी जा सकती है। ये इम्पोर्टेंट बात है कि पहले जो किसी विशेष माध्यम में आपको पढ़ाई करनी पड़ती थी वैसा नहीं है, अब वो रीजनल लैंग्वेज में भी उसकी शिक्षा दी जा सकती है। और
वोकेशनल जो कोर्सेज हैं उनकी पढ़ाई छठे क्लास से शुरू की जाएगी। एक और महत्वपूर्ण बात जो मेरी समझ में आती है वो ये है कि अब उच्च शिक्षा के लिए एक सिंगल रेगुलेटर होगा। पहले अलग अलग के लिए अलग अलग मतलब रेगुलेटर होता था, एमबीए वगैरह के लिए अलग रेगुलेटर के पास जाना पड़ता था, बीएड वगैरह के लिए अलग रेगुलेटर के पास जाना पड़ता, अब लेकिन सारे कोर्सेज के लिए एक ही एक सिंगल रेगुलेटर होगा और उसी का गठन भारत उच्च शिक्षा आयोग HECI का इसका गठन किया जाएगा उसके रेगुलेटर के तौर पर। अजय जी इस पे कुछ और प्रकाश डालिए जो भी मेरे ध्यान में आएगी हम फिर बीच में आपको बताएंगे। विक्रांत जी आपने बहुत अच्छा मतलब एक रैशनली बेसिस आपने सोचा और समझ के आपने बताया, धन्यवाद। अब अजय जी हमारे शिक्षाविद हैं और प्रोफेशन से भी लेक्चरर हैं और एजुकेशनलिस्ट हैं, तो आप इस पर कुछ बताएंगे कि नई शिक्षा पद्धति अभी कल अनाउंस हुई है तो अभी बहुत कम डिस्कशन में आया ये चीज, तो अभी आप इस शिक्षा पद्धति को आपने देखा होगा तो इससे क्या आपको क्या लगता है अजय जी, कैसा क्या सुधार आएंगे? अब तक 34 साल पुराना कोई भी चीज नवीन जो समय होता है उसके लिए आउटडेटेड जरूर हो जाता है, तो इस संदर्भ में जो नवीन शिक्षा पद्धति जो नया 2020 में लाया गया इसकी बहुत पहले ही आवश्यकता थी, क्योंकि प्रत्येक 10 साल में शिक्षा नीति को एक बार जरूर देखना चाहिए गवर्नमेंट। ये दुर्भाग्य रहा हमारे लिए कि 10 साल 20 साल तक भी हमारे यहाँ इस चीज को नहीं देखा गया, लेकिन ठीक है अगर ये देखा गया है लेट से ही सही, लेकिन अच्छा प्रयास है। और अभी विक्रांत जी तो सब कुछ बता ही दिए हैं कि किस तरह से 1986 के शिक्षा नीति में एक बदलाव आया 92 में, फिर उसमें बहुत तरह का चेंजिंग लाते हुए भी मूल जो स्वरूप था वो 1986 का ही शिक्षा नीति का, थोड़े बहुत परिवर्तन थे, तो एक नवीन चेंजिंग एक मतलब बहुत ज्यादा चेंजिंग का जरूरत था और परंपरागत शिक्षा पद्धति जो था उसको बदलने की आवश्यकता थी ताकि भारत जो है वो वैश्विक स्तर पे दूसरे देश जो विकसित देश हैं उनके साथ कदम से कदम मिला के चल सके और आगे बढ़ सके शिक्षा पद्धति में, क्योंकि किसी भी देश का जो सबसे शक्तिशाली संसाधन होता है वो मानव संसाधन होता है और उस पर अगर काम न किया जाए तो फिर सारे संसाधन का उपयोग नहीं हो पाता है, क्योंकि जो प्रत्येक संसाधन को उपयोगी बनाता है वो मानव संसाधन ही बनाता है। आपके पास चाहे कुछ भी हो लेकिन अगर आपके पास मानव संसाधन नहीं है तो आप डेवलप नहीं कर सकते हैं। इसका एक उदाहरण आप जापान को देख सकते हैं, चीन को देख सकते हैं, रिसोर्सेस इंडिया से बहुत ज्यादा नहीं, जापान के पास तो बहुत कम है इंडिया के तुलना में, लेकिन उसके पास मानव संसाधन स्किलफुल जो मानव है जिसके कारण, या चाइना स्किलफुल होने के कारण अपने शिक्षा पद्धति को इस तरह से बना के रखा है कि वो वहाँ बेरोजगारी की बात नहीं है, वो प्रत्येक व्यक्ति जो एजुकेट होकर बाहर निकलता है वो उसको कोई ना कोई रोजगार वो पकड़ लेता है, लेकिन हमारे यहाँ क्या है कि डिग्री लेके लोग बेरोजगार बने घूमते फिरते हैं, उनके पास काम करने का कोई स्किल नहीं होता, वो डिग्री के अलावा उनके पास कुछ होता नहीं है, काम करने के लिए अगर वो बाहर निकल जाए तो उनके पास कोई ऐसा स्किल नहीं होता। तो इसमें सारी चीज तो बता चुके हैं किस तरह से 5-3-3-4 का एक बनाया गया है, तो उसमें आप देखिएगा कि छठे क्लास से वोकेशनल एजुकेशन को ज्यादा महत्व दिया गया है और उसके साथ साथ वो ट्रेनिंग पर महत्व दिया गया है, वोकेशनल के साथ साथ जो इंटर्नशिप होता है वो आपके उसी परिवेश में वहीं पे जिस जगह पे स्कूल है उसी के आसपास वोकेशनल ट्रेनिंग का व्यवस्था किया गया है या किया जाएगा जो इस नवीन शिक्षा पद्धति में। इससे क्या होगा कि बच्चे एप्लीकेशन के द्वारा सीखेंगे कोई भी चीज को, और जो मानव उपयोगिता की चीज है वो तो सीखेंगे ही, और 3-4 चीज इसमें बल दिया गया एजुकेशन में, एक तो मानव उपयोगिता, भौतिक विकास पे बल दिया गया, नैतिक विकास पे भी बल दिया गया, मोरल पे भी इथिकल जो है वैल्यू को रखा गया इसमें आप शिक्षा नीति में, तो सब मिला जुला के शिक्षा नीति एक बेहतर ह्यूमन रिसोर्स को डेवलप करने में बहुत कारगर साबित होगा। और जो मूल्यांकन का पद्धति था उसमें भी चेंजिंग किया गया है,
मूल्यांकन का जो पद्धति था एक दबाव हो जाता था आपको एग्जामिनेशन का बच्चों के ऊपर, उस दबाव को कम करने के लिए सेमेस्टर पद्धति है। और उसके साथ साथ दो तरह का एक तीन तरह का मूल्यांकन में तीन तरह की बात उसमें की गई है, सिर्फ रिटेन मूल्यांकन से ही नहीं है, उसमें बहुत तरह का इस तरह प्रोजेक्ट का मूल्यांकन होगा इस चीज का रखा गया है। फिर शिक्षक प्रशिक्षण के लिए भी उसमें बहुत ही अच्छा व्यवस्था किया गया है, 2 वर्षीय बीएड कोर्स को तो रखा ही गया है। इसके अलावा 2030 के बाद 4 वर्षीय जो शिक्षा स्नातक होंगे तो 4 वर्षीय कोर्स करेंगे, और जो खराब उस तरह के परफॉर्मेंस अच्छे परफॉर्मेंस वाले शिक्षण संस्थान नहीं है उनको देख के समझ के बंद करने का भी प्रावधान किया गया है। और एक और ये अभी विक्रांत जी बता रहे थे कि यूनिफाइड जो गवर्निंग बॉडी होगा शिक्षा के लिए, तो सिर्फ 2 चीजों को छोड़ा गया इसमें, एक लॉ को और एक चिकित्सा को, ये 2 चीज को हटा के और बाकी के लिए जो है वो इसमें रेगुलेट करने के लिए एक संस्थान की बात की गई है। और एक बहुत ही महत्वपूर्ण राष्ट्रीय शिक्षा आयोग की स्थापना पर बल देने और उसको किया गया है, और राज्य से भी अपेक्षा किया गया है कि राज्य भी राज्य शिक्षा आयोग का गठन करे, और दोनों राज्य, और चूंकि संवर्ती सूची में आता है शिक्षा, तो राज्य और केंद्र दोनों एक दूसरे का सहयोग करते हुए इस नवीन शिक्षा नीति के द्वारा जो उद्देश्य हम लोग निर्धारित किए हैं शिक्षा का, उसको हम प्राप्त कर सकें। और जो हमारे यहाँ जो सर्व शिक्षा अभियान का जो चल रहा था पहले से 6 से 14 तक के बच्चों के लिए अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा, तो इसमें विस्तारित करके कर दिया गया है आपको 18 वर्ष तक, और तीन वर्ष से लेकर 3 वर्ष तक का। इसमें माना गया है कि 3 वर्ष के बाद जो आंगनबाड़ी शिक्षण के रूप में शिक्षा देगा, आंगनबाड़ी एक स्कूल के रूप में शिक्षा देता है, अभी भी दे रहा है, और उसके बाद 1 से 2 और उसके बाद फिर प्राथमिक स्तर में 3 से लेकर 5 तक, फिर 5 के बाद 6 से लेकर 8 तक मिडिल तक, फिर 9 के बाद जो है 12 तक आपको माध्यमिक में आ जाएगा। तो इस तरह का एक शिक्षण व्यवस्था किया गया है, और उसमें सब्जेक्ट को इलेक्ट करने के लिए पहले ऑप्शन नहीं था 10th तक, लेकिन अब इसमें भी सिलेक्ट को ऑप्ट करने के लिए, भाषा को सिलेक्ट करने के लिए छूट दिया गया है, किस भाषा में किस माध्यम से आप पढ़ना चाहते हैं, किस भाषा को ले सकते हैं, इसके लिए एक छूट दिया गया। तो इससे एक खुले वातावरण में शिक्षा का माहौल उत्पन्न होगा, एक दबाव नहीं रहेगा बच्चों के ऊपर। और अभी बताएं विक्रांत जी कि क्षेत्रीय भाषाओं में 5वां क्लास तक शिक्षा दिया जाएगा, तो ये ज्यादा विषय वस्तु को समझने में, चूंकि बच्चे अपने मातृभाषा से ज्यादा जुड़े होते हैं, इसीलिए उस भाषा में दिया जाएगा, तो विषय वस्तु को बहुत अच्छे से ग्रहण करेंगे। और मूल्यांकन पद्धति के बारे में फिर जो अभी एक चीज बताए, एमफिल की जो अनिवार्यता थी या एमफिल का जो है उसको समाप्त कर दिया गया है, एमफिल के लिए जो किया जाता था व्यवस्था उसको समाप्त कर दिया गया है। और एक बहुत बड़ी बात है कि बीच में अगर आप शिक्षा नहीं कर पा रहे हैं, 1 साल का पढ़ाई किए और अगला साल आपने नहीं पढ़ पाया, तो आपको 3 तरह का कर दिया गया, एक सर्टिफिकेट कोर्स, फिर डिप्लोमा कोर्स, और तीसरा जो है वो डिग्री कोर्स। तो अगर 1 साल आप किए तो सर्टिफिकेट कोर्स मिल जाएगा आपको, ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल नील हो गए, 0 हो गए, सर्टिफिकेट कोर्स आपको मिल गया। अगर 2 साल तक पढ़े तो आपको डिप्लोमा कोर्स का डिग्री मिल जाएगा उसका, और अगर आप 3रा साल पूरा कंप्लीट कर लिए तो आपको डिग्री कोर्स का आपको मिल जाएगा। तो इसके साथ साथ एक चीज और है, जब हम कभी कोई एजुकेशन कर रहे हैं और उस दरमियान हमको इच्छा होगी नहीं हमको ये चीज अभी नहीं, अभी हमको दूसरा चीज कर लेना, तो हमारे साथ क्या होता था कि हम उसको छोड़ना होता था, दोबारा हम फिर उसके लिए रजिस्ट्रेशन 3 साल 4 साल के बाद हमारा कैंसिल हो जाता। लेकिन ये नहीं होगा, अगर आप छोड़ के जा रहे हैं दूसरे कोर्स में तो उस कोर्स में आप जा सकते हैं, बाद में इस कोर्स को आप कर सकते हैं, ये एक फैसिलिटी है करने का, छोड़ के उस कोर्स को करने का एक ऑप्शन मिला है इसमें, तो एक बहुत बड़ा ऑप्शन। हाँ, एग्जिट और एंट्री का एक बहुत अच्छा मल्टीपल है, आप इधर से उधर हो सकते हैं। हाँ, इधर से उधर हो सकते हैं, तो आप शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं, डिग्री प्राप्त कर सकते हैं, इन सब चीजों का इसमें ख्याल रखा गया है। और अनुसंधान के क्षेत्र में जो परंपरागत अनुसंधान हो रहे थे उसको बदलने का प्रयास किया गया है, और एप्लीकेशन आधारित जो अनुसंधान है उसको डेवलप करने का कोशिश किया गया है। और इसके साथ साथ
मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो उच्च शिक्षा की स्थिति भारत में बहुत खराब है, तो उसको गवर्न करने के लिए एक बॉडी का जरूरत था, क्योंकि अलग अलग तरह का बॉडी बना हुआ है, बहुत तरह का लोगों का शिक्षा और कोर्स भी सब अलग अलग तरह का बहुत चल रहा था, तो उसको गवर्निंग करने के लिए जो एक बॉडी बना, तो उससे समान और समग्र शिक्षा पूरे भारत में विस्तारित होगा, ऐसा इस शिक्षा नीति का उद्देश्य है। और शिक्षक प्रशिक्षण महाविद्यालय और खोले जाने का और बेहतर करने का भी कार्य इसमें दिया गया है। एक और बहुत महत्वपूर्ण है, शिक्षकों के जो तरह तरह के शिक्षक आ रहे हैं, पारा शिक्षक और इस तरह के शिक्षक जो बहाल कर लिए जाते हैं, उसके जगह पे इस तरह का व्यवस्था ना किया जाए, शिक्षा में जो तरह तरह का प्रयोग करते हैं वो प्रयोग ना किया जाए और बेहतर शिक्षक का जो है वो सिलेक्ट किया जाए, इस तरह के शिक्षकों का सिलेक्शन ना किया जाए, इस पर भी शिक्षा नीति में कहा गया है, बात किया गया है। और जो पारा टीचर या इस तरह का चीज को धीरे धीरे 2022 तक उसके बाद तक समाप्त कर देने की बात की गई है इसमें। और कुछ विशेष तो नहीं इसमें हम ऐड कर, हाँ ये मल्टीपल एंट्री और एग्जिट जो सिस्टम लाया गया है, ये पहली बार हमको लगता है इस तरह का कोई प्रोग्राम आया है जो बहुत ही मतलब उत्साहवर्धक है हम लोग के लिए या बच्चों के लिए होगा। बहुत सारी चीजें हो जाती हैं कि हो सकता है कि कोई बच्चा जो हायर एजुकेशन लेना चाह रहा है लेकिन 2 साल के बाद उसकी कुछ परेशानियां आ जाए सामने और वो उसका वो एजुकेशन बीच में ड्रॉप हो जाता था। अगर इस तरह से ड्रॉप हो जाने के बाद में वो उस चीज को ज्वाइन नहीं कर सकता था। अगर वो मान लीजिए कि कोई इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहा है और 2 साल करने के बाद छोड़ देता था तो 1-2 साल छूट जाने के बाद फिर उसको शुरू से अगर फिर से एंट्रेंस देके उसको फिर से शुरू से एडमिशन लेके करना पड़ता था। लेकिन अब क्या है कि आपने जितने सालों की डिग्री ली है, 1 साल का लिया है तो जैसा सर्टिफिकेट कोर्स का आपको मिला हुआ है और 2 साल हो गया है तो आपको डिप्लोमा मिल जाएगा। अगर आपने डिग्री लेनी है तो वो 3-4 साल का जो भी है वो कोर्स कर लेना होगा। तो आपने जहां उसको दिया छोड़ा है वो ऑटोमेटिक वहां पे लॉक हो जाएगा। आपको नेक्स्ट जब भी एक टाइम ड्यूरेशन होगा, अभी तय नहीं मालूम कि कितना तय मतलब समय रखा जाएगा, हो सकता है 4-5 साल का रखे कि 5 साल के अंदर अगर विद्यार्थी फिर वापस आ जाता है तो अगर उसने 2 साल का कोर्स कर लिया है तो उसको 3रे साल से शुरू करना होगा, यानी कि 5th सेमेस्टर से उसकी पढ़ाई होगी। माना जाएगा कि उसने वो तो 2 साल पूरा कर ही लिया है, साथ ही मल्टीपल मतलब वो कर सकता है, क्या बोलते हैं उसको कि मल्टीपल एंट्री, कहने का मतलब कि कोई इंजीनियरिंग का छात्र है और वो चाहता है कि वो म्यूजिक में भी अपना कुछ काम करे तो वो म्यूजिक में भी अपना मतलब कर सकता है। अगर इसको रोक के भी कर सकता है तो कुछ लोग जो लोग इंटरेस्टेड होते थे जैसे साइंस स्ट्रीम के लोग मान लीजिए आर्ट्स के किसी सब्जेक्ट में कुछ काम करना चाहें तो वो नहीं कर पाते थे, वो उनको साइंस ही लेके पढ़ना पड़ता था। लेकिन अब है कि वैसे वैसे बहुत सारे हम लोग जानते हैं कि बहुत सारे ऐसे वैज्ञानिक हुए जो अच्छे संगीतज्ञ भी थे, तो इसको एग्जाम्पल मान के चला जाए तो देखा जाएगा कि जो लोग आर्ट्स के क्षेत्र में भी कुछ काम करना चाहते हैं या आर्ट्स के लोग हैं जो साइंस के क्षेत्र में कुछ काम करना चाहते हो, उन सब के लिए ये अब द्वार खुल चुका है। धन्यवाद विक्रांत जी। राजेश जी आप कुछ कहना चाहेंगे? ये जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 है इसमें एक अच्छी बात है कि ऐसे तो सारी चीज बहुत ही अच्छी है लेकिन इसमें है कि जो लैंग्वेज जो हमारे जो ट्रेडिशनल लैंग्वेज जो था जो विलुप्त तो हो गया था उसको भी यहाँ पे लाने की पूरा प्रयास किया जा रहा है। दूसरा बात है कि दिव्यांग लोगों पर विशेष ध्यान दिया गया है कि मतलब अभी के हिसाब से जो लेटेस्ट चीज है वो उन लोगों को प्रोवाइड कराने की बात है। और इसमें इसमें जो आया है नई शिक्षा नीति में जो आई है तो उसमें टेक्नोलॉजी बेस्ड बहुत सारी चीज है तो टेक्नोलॉजी को सपोर्ट करके और उन सब चीज को आगे बढ़ाने ऑनलाइन शिक्षा को भी मत दिया गया है। बहुत सारा जो लैंग्वेज हम लोग को लैंग्वेज जो पुराने लैंग्वेज ऑनलाइन शिक्षा सबसे खास बात यह है कि वो क्षेत्रीय भाषाओं में भी विकसित किए जाएंगे, रीजनल लैंग्वेज में वो मतलब ये बार नहीं होगा कि आपको इंग्लिश में ही पढ़ना है, वो क्षेत्रीय भाषाओं में भी ई पाठ्यक्रम का मतलब विकास किए जाएंगे और इसके लिए वर्चुअल लैब विकसित किया जाना है और एक राष्ट्रीय शैक्षिक टेक्नोलॉजी फोरम
बनाया जा रहा है, मतलब NETF जिसको बोलते हैं। और ये इस शिक्षा नीति में बच्चे और टीचर्स सारे का क्वालिटी इंप्रूवमेंट पर विशेष ध्यान। हाँ, सबसे महत्वपूर्ण बात है, बच्चे ही नहीं साथ में जो टीचर्स हैं उनमें भी क्वालिटी इंप्रूवमेंट की बात, क्योंकि वो किस तरह से ये कह रहे हैं। और अभी विपुल जी आपकी आवाज आ नहीं रही है, आपका म्यूट है। कह रहे हैं कि अब समय बहुत कम है, अब सिर्फ है तो इसको हम सिर्फ ऐसे रिव्यू कर लेते हैं 2 मिनट के अंदर। हाँ, जरूर। तो सब लोगों को एक आइडिया हो जाएगा कि क्या है हमारे एजुकेशन पॉलिसी। तो मेजर ट्रांसफॉर्मेशन रिफॉर्म इन एजुकेशन सेक्टर में इसके द्वारा आया है, तो एक उन्होंने प्रेजेंटेशन भी डेवलप किया है, आपको साइट पे मिल जाएगा गवर्नमेंट की साइट पे। तो इसमें आपको सारा प्रोसेस को शॉर्ट में किया गया है। तो मेजर रिफॉर्म्स इन हायर एजुकेशन जो है 50% क्रॉस एनरोलमेंट रेशियो 2035 तक के रखा गया है। होलिस्टिक एंड मल्टीडिसिप्लिनरी एजुकेशन फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ सब्जेक्ट के साथ दिया गया, जैसा डिस्कस किया। क्रेडिट ट्रांसफर एंड एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट है हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के लिए, रिसर्च इंटेंसिव और टीचिंग इंटेंसिव यूनिवर्सिटीज एंड ऑटोनोमस डिग्री ग्रांटिंग कॉलेजेस के लिए है। मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन और रिसर्च यूनिवर्सिटी की व्यवस्था मेरू जिसको कह रहे हैं। उसके बाद क्रेडिट ऑटोनोमी एकेडमिक एडमिनिस्ट्रेशन एंड फाइनेंशियल के फेजिंग आउट पॉपुलेशन सिस्टम को फेजिंग आउट इन 15 ईयर्स में किया जाएगा। और नेशनल मिशन ऑन मेंटरिंग और इंडिपेंडेंट बोर्ड ऑफ गवर्नेंस, सिंगल रेगुलेटर, ऑनलाइन सेल्फ डिस्क्लोजर बेस्ड ट्रांसफॉर्मेशन सिस्टम अप्रूवल नॉट फॉर पब्लिक एंड प्राइवेट HEI हायर एजुकेशन स्टूडेंट के लिए इसके द्वारा किया जाएगा। तो मेजर रिफॉर्म जो आप देख रहे हैं आप हायर एजुकेशन में, हमारे जो आउटकम है उसे आप देखिए एक बार। यूनिवर्सलाइजेशन है एजुकेशन सिस्टम का, अटेनिंग फाउंडेशनल लर्निंग एंड नर्सरी स्किल थ्रू नेशनल बाय 2025। Children, teacher to be prepared for assessment reform by 2030, this is needed. Increasing an equitable education system by 2030. Board exam to be based core concept and application of knowledge, that is a good. Every child will come out of the school adapting at least one skill.